अगर आप किसी इमारत से गिर जाए तो क्या एक विशाल गमी बियर आपको बचा सकता है? इसके लिए गमी बियर कम से कम कुछ 100 फीट ऊंचा और बहुत मोटा होना चाहिए। जैसे ही आप उससे टकराएंगे, गमी बियर उसके प्रभाव को। पहले ये बताओ, अगर हनुमान जी और गोकू के बीच पंजा की स्पर्धा हो जाए तो कौन जीतेगा? कि हनुमान जी जीतेंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो पर लाल दिल कमेंट करेंगे, कि गोकू जीतेगा तो सब्सक्राइब करके बल्क हार्ट भेजें। सोख लेगा, लेकिन आप सीधे सतह से टकराकर चिपचिपे जिलेटिन में धंस जाएंगे और सांस लेना नामुमकिन हो जाएगा, यानी आप अंदर तक फंस जाएंगे जब तक कि आपका दम न घुट जाए।